जरा देखो, क्या ये कोई विशालकाय फुटबॉल है? नहीं, ये है दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स। मिलिए सामाजिक बया सोशल वीवर से अफ्रीका के इन छोटे छोटे आर्टिस्टों का सबसे बड़ा कारनामा। एक दो नहीं बल्कि सैकड़ों पक्षी मिलकर इसे बनाते हैं। ये घोंसला 20 फीट तक चौड़ा हो सकता है। सूखी घास और टहनियों का इस्तेमाल करके ये किसी इमारत की तरह लेयर बाय लेयर बनता है। और हाँ, हर परिवार के लिए अपनी प्राइवेट बालकनी और अलग एंट्री गेट होता है, क्योंकि बाहर मौसम है एकदम खतरनाक। दिन में गर्मी, रात में ठंड। ये घोंसला इनके लिए फ्री का एसी और हीटर है। ये कोई घर नहीं, ये है इनकी पूरी सोसाइटी। एकजुट होकर रहना, मिलकर शिकारियों से बचना। ये घोंसला 100 सालों तक भी चल सकता है और ये 1 टन तक भारी हो सकता है। तो दोस्तों, छोटे पक्षी का इतना बड़ा कमाल, एकता में शक्ति की इससे बड़ी मिसाल